एक घने जंगल के किनारे एक टूटी फूटी झोपड़ी में एक गरीब बिल्ली मीठी अपने 3 बच्चों के साथ रहती थी। ना रहने की अच्छी जगह थी, ना खाने के लिए भरपेट खाना। दिन भर वह जंगल में घूमकर कहीं से दूध, कभी रोटी के टुकड़े, तो कभी सूखी मछली ढूंढती थी। मीठी चाहती थी कि उसके बच्चे भी कभी किसी शेर या चीते, कि उसके बच्चे भी कभी कभी। सब उसका मजाक उड़ाने लगे, ये गरीब बिल्ली क्या कर पाएगी। लेकिन जब सवाल पूछे गए, गोलू ने समझदारी और सादगी से सारे उत्तर दिए। वो सिखा रहा था कि दिमाग से बड़ा कोई हथियार नहीं, और मेहनत से बड़ा कोई हथियार नहीं, और मेहनत से बड़ी कोई दौलत नहीं। अंत में जंगल के राजा शेर ने सबके सामने मीठी और उसके बेटे को सम्मानित किया। आपके मम्मी पापा की कसम है, सब्सक्राइब करो।